हेलो फ्रेंड्स, सो गाइस आज मैं बात करने वाला हूँ 2024 Kawasaki निंजा 500 के बारे में, जो कि ऑफिशियली जो है वो टीज हो गए हैं, जल्दी लॉन्च भी होने वाली है। एंड फ्रेंड्स, जो Kawasaki की हमें निंजा 500 देखने को मिलती है, जो कि हमें ऑलरेडी यूरोपियन एंड यूएस मार्केट के अंदर हमें अवेलेबल देखने को मिलती है, बट इंडिया के अंदर हमें कमिंग सून देखने को मिलती है। एंड फाइनली Kawasaki ब्रांड ने ब्रांड के सोशल मीडिया हैंडल पे जो है वो उसे टीज कर दिया है एंड जल्दी लॉन्च भी जो है वो करने वाली है। इन फिलहाल जो मॉडल देखने को मिलता है, जो कि हमें सीबीयू मॉडल जो है वो देखने को मिलने वाला है, यानी कि हमें फुली इंपॉर्टेंट मॉडल जो है वो देखने को मिलेगा। एंड फ्रेंड्स, के अंदर हमें जो Kawasaki की हमें निंजा ZX6R देखने को मिलती है, फ्रेंड उसके जैसे हमें स्टाइलिंग क्यूज देखने को मिलेंगे, जिसके अंदर हमें Kawasaki की हमें फेमिलियर डिज़ाइन लैंग्वेज, जिसके अंदर हमें सिग्नेचर स्प्लिट हेडलैम्प सेटअप, स्मॉल विंड स्क्रीन एंड स्टाइलिश स्टाइलिंग फेयरिंग। एंड इसके अंदर हमें जो Kawasaki का हमें 451 सीसी का हमें पैरेलल इंजन ऑप्शन, जो कि हमें 41 bhp के पावर के साथ एंड 42.6 Nm टॉर्क के साथ जो है देखने को मिलने वाला है। एंड फ्रेंड, इसके अंदर हमें 6 स्पीड गियर बॉक्स, स्लीपर एंड असिस्ट क्लच भी जो है हमें देखने को मिलेगा। एंड अगर मैं इसके अदर फीचर्स के बारे में बात करूँ तो फ्रेंड्स, के अंदर हमें TFT इंस्ट्रूमेंट कंसोल, Kawasaki का हमें इंटेलिजेंट प्रॉक्सिमिटी एक्टिवेशन स्टार्ट सिस्टम, टाइप सी चार्जिंग पोर्ट, ड्यूल चैनल ABS और भी काफ़ी सारे जो फीचर्स है वो देखने को मिलेंगे। तो फिलहाल तो इस बाइक के बारे में इतने ही फीचर्स एंड जो स्पेसिफिकेशन वही देखने को मिलते हैं। एंड फ्रेंड्स, और भी अगर इसके बारे में कुछ नई इन्फॉर्मेशन आती है तो जल्दी मैं एक और न्यू वीडियो लेके आऊँगा। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। एंड फ्रेंड्स, अगर आपको हमारे भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ देखने हो तो फ्रेंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, एंड वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें।